कर दूँ। हाँ गाइस, ये मैं बता रहा हूँ, ये एसर का लैपटॉप है। कीबोर्ड का जो फंक्शन है, इसे मैं कुछ भी टाइप कर रहा हूँ तो यहाँ पर ASDFGHI, जे की जगह 1 आ रहा है, के की जगह ये 2 आ रहा है, एल की जगह ये 3 आ रहा है, एम की जगह ये 0 आ रहा है। ये इस फंक्शन को बंद करने के लिए यहाँ पर एक बटन होगा, यहाँ पर FN, और एक यहाँ पर बटन है इंसर्ट नंबर लॉक, ठीक है। तो इसको FN प्लस इंसर्ट नंबर लॉक दबाना है। उसके बाद क्या करना है, अपना अल्फ़ाबेट नंबर यहाँ पे आप टाइप करोगे, ये आने लगेगा। ये मेथड है इसका कीबोर्ड का, जिसे आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, चलो ठीक है, टाइप करो, हम बना रहे हैं। देखो, ये एक्चुअली एसर में क्या है, ये फंक्शन की का प्रॉब्लम होता है। जैसे हम लोग कुछ भी टाइप करते हैं तो जिस तरह OLX टाइप करने की जगह क्या आ रहा है 63, यहाँ पे IOP टाइप करा हो तो यहाँ पे ये नंबर क्लिक हो रहा है। प्रॉब्लम क्या है, कीबोर्ड में फंक्शन की, इसको क्लिक करो, नहीं इसको क्लिक करके रखो F1 को, ये इंसर्ट, ये ऑन है, इसको ऑफ कर देना है, इंसर्ट लॉक, ठीक है। अब देखो, अब टाइप करो OLX टाइप करो, इसको क्लिक करके रखो, नंबर ऑन, अब छोड़ दो, अब टाइप करो कुछ भी, आ गया ना OLX, ठीक है।